हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपका कन्फ्यूज़न दूर करने वाली हूँ कि आपने सी को कहाँ पे पढ़ना है और ख कहाँ पे पढ़ना है। तो बेसिकली आप देखिए यहाँ पे 2 टाइप्स के साउंड मैंने लिखे हैं। फर्स्ट इज सॉफ्ट साउंड एंड सेकंड इज हार्ड साउंड। तो सी का जो सॉफ्ट साउंड है उसमें हम सी को क्या रीड करेंगे, एंड हार्ड साउंड में हम सी को रीड करेंगे ख। तो ये कन्फ्यूज़न आपका दूर करती हूँ मैं। यहाँ देखिए कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं जिसको मैं रीड करूंगी, आप साउंड देखना मैं सी को कहाँ पे पढ़ रही हूँ और कहाँ पे ख पढ़ रही हूँ। क्रैब, क्रैब, तो यहाँ सी का साउंड है ख, क्रैब। क्लाउन, सर्कल, सैलरी। गॉट इट। तो यहाँ मैंने सी को रीड किया एज ख और यहाँ सी को मैंने रीड किया एज स। सो वाई, ये डिफरेंस क्यों? लेटर तो सेम है बट साउंड अलग अलग है, वो क्यों? इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। इस ट्रिक को अगर आपने एक बार अच्छे से समझ लिया सो यू विल बी नेवर कन्फ्यूज्ड इन योर लाइफ ऑफ लेटर सी साउंड। तो ट्रिक क्या है? सॉफ्ट सी, यानी सॉफ्ट सी में साउंड क्या होता है? तो सॉफ्ट सी, सो व्हेन सी इज फॉलोड बाय ई, आई और वाई, इट इज साउंडेड एज ओके। अगर सी के बाद ई, आई या वाई लेटर आपको दिखाई देता है तो आप वहाँ पे सी को एस का साउंड दोगे, ठीक है। जैसे सी के बाद अगर ई है, सी के बाद आई है या सी के बाद वाई है तो वहाँ पे हम सी को ख की बजाय हम स पढ़ेंगे, ओके। तो वहाँ हम सी का साउंड स देंगे। देखिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से बताती हूँ। सॉफ्ट सी वर्ड्स क्या होंगे? यहाँ देखिए सी के बाद ई है तो यहाँ हम सी को ख की बजाय क्या पढ़ेंगे? तो CENT, इट्स सेंट। गॉट इट। फेंस, क्योंकि यहाँ भी सी के बाद ई है तो फेंस। फेस, सी के बाद ई है तो फेस। राइस। पेंसिल, यहाँ सी के बाद आई है। रिमेंबर द रूल, ई, आई या वाई, इन तीनों लेटर में से कुछ भी अगर सी के बाद आएगा तो वहाँ हम सी को प्रोनाउंस करेंगे। सो पेंसिल। सिटी, सी के बाद आई है तो सी का साउंड सिटी। जूसी, वाई, सी के बाद वाई है तो जूसी। सिंबल, सिंबल, सी के बाद वाई है। गॉट इट। सो यहाँ पे मैं आपको डिफरेंस एक बार फिर से बता देती हूँ। हार्ड सी साउंड का साउंड होगा ख, सॉफ्ट सी स। तो सॉफ्ट सी कैसे आपको पहचानोगे आप इस चीज़ को? अगर सी के बाद आई, ई या वाई, इन तीनों में से कोई भी लेटर है तो हम उसे सॉफ्ट सी समझेंगे और उसको हम प्रोनाउंस करेंगे। तो हार्ड सी में ख, एक, खेक, तो यहाँ पे ना तो सी के बाद ए है, ना यहाँ पे आई है, ना ई है, ना वाई है, तो यहाँ हम सी को ख रीड करेंगे। खेक। कॉर्न, क्यूब, सो ए, ओ और यू है यहाँ सी के बाद। गॉट इट। ई, आई और वाई नहीं है। तो सॉफ्ट सी में सेंट, सी के बाद ई है। सर्कस, सी के बाद आई है। यहाँ देखिए सर्कस, सर्कस में क्या है? 2C है। तो फर्स्ट सी के बाद आई है तो उसको हम स पढ़ रहे हैं, और सेकंड सी के बाद आई, ई या वाई नहीं है, यू है, तो इसको हम ख पढ़ रहे हैं। सर्कस। सिंबल्स, सी के बाद वाई है, सिंबल्स। गॉट इट। लेकिन हर एक रूल में कोई ना कोई एक्सेप्शंस होता है, तो यहाँ भी एक एक्सेप्शन है। सी के बाद ई, आई, वाई हो तो उसको पढ़ोगे, और अगर बाकी कोई भी लेटर हो तो आप उसको ख पढ़ोगे। लेकिन अगर सी के बाद एच है, यहाँ देखिए सी एच, सी एच, सी एच, अगर सी के बाद एच है तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। यहाँ मैं सी एच को साउंड दे रही हूँ छ, चेयर, चीज़, चेन। अब एक्सेप्शंस क्या है? व्हेन द लेटर एच comes after the letter C, we hear a different sound. We hear the ch sound. अगर लेटर C के बाद H है तो आप आंख बंद करके उसे छ पढ़ोगे। CH क्या साउंड देगा? छ। चेयर, चीज, चेन। ओके, चेयर, चीज, चेन। गॉट इट। ये एक एक्सेप्शन है इस रूल का। अदरवाइज
इस रूल के अलावा कहीं पर भी सी के बाद अगर आपको आई है तो आप उसको स पढ़ोगे, सी के बाद अगर ई है तो भी एस का साउंड, और अगर सी के बाद वाई है तो भी आप एस का साउंड दोगे। लेकिन अगर एच है तो वो बन जाएगा छ, चेयर, चीज, चेन, गॉट इट। और बाकी ख। अगर सी के बाद ई, आई और वाई के अलावा कोई भी लेटर है तो आप उसको ख रीड करोगे, गॉट इट। ये एक सिंपल सी बात थी, बस आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, सी के बाद आई, ई, वाई इनमें से कोई भी लेटर हो तो हम उसको रीड करेंगे, गॉट इट। अब आपके लिए मैं एक छोटा सा होमवर्क दे रही हूँ। यहाँ पे है सॉफ्ट सी साउंड का कॉलम और ये है हार्ड सी साउंड, ठीक है। तो नीचे कुछ एक वर्ड्स लिखे हैं लाइक कैब, राइस, सिटी, स्पाइस, सेंट, खाओ, पेंसिल, क्यूब, कार, फेस, कोल्ड, माइस, कैट, कुकी, डांस और कप। सो आपको इन वर्ड्स को रीड करना है और रीड करके आपको पता लगाना है कि सॉफ्ट सी साउंड में कौन कौन से वर्ड्स आ रहे हैं और हार्ड सी साउंड में कौन कौन से वर्ड्स आ रहे हैं। तो आप इनको सही कॉलम में लिखोगे और मुझे सेंड करोगे, गॉट इट। दिस इज़ योर होमवर्क। थैंक यू सो मच।